মধ্যে দেখেছি, টিভিশনে দেখেছি, কিন্তু আজ সরাসরি আপনাদের সামনে সেই স্যার রয়েছেন। দাদা ভাইকে আমি দিচ্ছি। আমরা আমাদের মধ্যে পেয়ে গিয়েছি মুম্বাই তথা ভারতবর্ষের লেজেন্ডারি চিত্রতারকা রাজা মুরাদজি। আমাদের শারদ সম্মেলনের তরফ থেকে ওনাকে সম্বর্ধিত করব। আমাদের শারদ সম্মেলনের তরফ থেকে মহাদেব মাইতি ব্যাজ পরিয়ে ওনাকে সম্বর্ধনা জ্ঞাপন করছেন। সংগঠনের তরফ থেকে বাবলু দাস উত্তরীয় পরিয়ে ওনাকে সম্বর্ধনা জ্ঞাপন করছেন। কণ্ঠের জাদুকর ব্যারিটোন ভয়েস রাজা মুরাদজি আমাদের মঞ্চে উপস্থিত, মেমেন্টো দিয়ে ওনাকে সম্বর্ধিত করছেন উৎপল খাটুয়া মহাশয়। উৎপল খাটুয়া মহাশয় মেমেন্টো দিয়ে ওনাকে সম্বর্ধিত করছেন। আমাদের মধ্যে উপস্থিত রয়েছেন মুম্বাইয়ের বিশিষ্ট চিত্রতারকা কণ্ঠের জাদুকর রাজা মুরাদজি, সংগঠনের তরফ থেকে সভাপতি উৎপল খাটুয়া ওনাকে সম্বর্ধিত করছেন। এবার একটি গাছ দিয়ে সম্বর্ধনা জ্ঞাপন করছেন সংগঠনের তরফ থেকে প্রসেনজিৎ জানা। একটি করে গাছ দিয়ে ওনাকে সম্বর্ধিত করছেন প্রসেনজিৎ জানা। আমরা আর বেশিক্ষণ নিচ্ছি না ওনার কাছ থেকে, একদম ওনার হাতেই মাইক তুলে দিচ্ছি। আমাদের মধ্যে উপস্থিত রয়েছেন রাজা মুরাদজি, একটা জোরে করে হাততালি দেবেন ওনার জন্য। রামচন্দ্রপুর কে প্যারে প্যারে বাসিও, আমি তোমাকে ভালোবাসি। পেলি বার ইস মুবারক মৌকে পর আপকি সেবা মে উপস্থিত হুয়া হুঁ। রামচন্দ্রপুর কি পবিত্র নগরী মে আর বহুত আচ্ছা মৌকা হ্যায় আনে কা, দুর্গা পূজা হ্যায়, পুরা বঙ্গাল জো হ্যায় দুলহন কি তরহ সজা হুয়া হ্যায়। इससे पहले आप मुझे देखते होंगे फिल्मों में, टीवी पे गलत गलत हरकतें करते हुए देखते होंगे आप। मैं आपको नहीं देख पाता था। आज से पहले की जो हमारी आपकी मुलाकात थी वो आधी थी, आज पूरी हो गई। तो आपके लिए ये कहूंगा कि बरसों से इंतजार था आज दीद हो गई, बरसों से इंतजार था आज दीद हो गई, बस यूं समझिए आज मेरी ईद हो गई। ताली हो, थैंक यू। आप सबको दुर्गा पूजा की दिल की गहराइयों से शुभकामनाएं। ईश्वर करे, अल्लाह करे, आप हमेशा खुश रहें, शाद रहें, आबाद रहें और ऐसे ही जोशो खरोश से आप दुर्गा पूजा मनाते रहें, यही मैं चाहता हूं। पहली बार आपको देखा है, पहली बार, तो मैं ये कहूंगा तो मैं ये कहूंगा तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम, अब यहां से कहां जाए हम, तेरी बाहों में मर जाए हम, तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम, अब यहां से कहां जाए हम, तेरी बाहों में मर जाए हम, तुझे देखा तो ये जाना सनम। তো আজ আজ আপসে সিফ মুলাকাত নেই হুই হ্যা, আপসে দোস্তি ভি হুই আর ইয়ে দোস্তি জো হ্যায় হমেশা কায়েম রহেগি,
इस दोस्ती पे मैं कहूंगा, बने चाहे दुश्मन जमाना हमारा, सलामत रहे दोस्ताना हमारा, बने चाहे दुश्मन जमाना हमारा, सलामत रहे दोस्ताना हमारा, ना बिछड़ेंगे मर के भी हम दोस्तों, ना बिछड़ेंगे मर के भी हम दोस्तों, हमें दोस्ती की कसम दोस्तों, पता कोई पूछे तो कहते हैं हम के एक दूजे के दिल में रहते हैं हम, रहते हैं हम, नहीं और कोई ठिकाना हमारा, सलामत रहे दोस्ताना हमारा, सलामत रहे दोस्ताना हमारा, बने चाहे दुश्मन जमाना हमारा, सलामत रहे दोस्ताना हमारा। जोरदार ताली हो जाए शाकिर जनाब, मुझे फिल्म में कुछ थोड़ा डायलॉग सा बोलिए, फिल्म डायलॉग डायलॉग सुनिए। यस सर। एक मेरी फिल्म थी हमसे ना टकराना, उसमें धर्मेंद्र थे, उनकी जायदाद में हथियाना चाहता हूं तो उनको बांधा हुआ है, और मैं कहता हूं कि तुम इन कागजात पर दस्तखत कर दो, तो कहते हैं कि मैं शेर हूं और तू कुत्ता है, ना कुत्ता कभी किस शेर को मार पाया है और ना ही मारेगा। मैं कहता हूं माना अजीत सिंह कि तुम शेर हो और हम कुत्ते, माना अजीत सिंह कि तुम शेर हो और हम कुत्ते, लेकिन कभी कभी कुत्तों के भी दिन आते हैं। ताली हो गए तू जोरदार ताली सबाई मिलाइए सर जनो। और सर के तो हमरा बहु छवि देखे थी, सत्य कथा बोलते মানে আমি ওনার অনেক ছবি দেখেছি, সরাসরি ওনাকে যে আজকে পাবো মানে আপনাকে পাবো না স্যার, ঈশ্বরের দাদা আপনাকে পেয়েছি, খুব নিজেকে এতটাই গর্বিত মনে হচ্ছে, এত ভালো লাগছে। আর স্যারের গলা সত্যি কথা বলতে এত অপূর্ব গলা, যে অভিনয়ে স্যার যেভাবে কথা বলেন, আজকে কিন্তু আপনাদের সামনে সরাসরি একদম মঞ্চ থেকেই স্যার সেভাবেই কথা বলছেন, ফিল্মে যেভাবে কথা বলেন উনি, আর ফিল্মে সেইখানে স্ক্রিপ্ট পড়ে স্ক্রিপ্ট দেখে অভিনয় করতে হয় স্যার, সেটা স্যার জানেন স্যার করে। তো উনি আরো কিছু থোড়া স্যার ফিল্মে কা ডায়লগ স্যার বলিজি। কবিতা শোনাও বেন। ইয়েস স্যার। ডায়লগ তো শোনা দিয়া, তো মুখড়ে ভি শোনা দিয়ে। স্যার চলিয়ে। আবে কবিতা শোনাতা হুঁ। ঠিক আছে স্যার। ইয়ে কবিতা হ্যায় आप लोगों के लिए जो कलाकार को जमीन से उठाकर आसमान पर बिठा देते हैं। आज हम जो कुछ भी हैं आप सबकी वजह से, आप हमें पसंद करते हैं तो हम हैं, आप पसंद नहीं करेंगे तो हम नहीं होंगे। तो इस पे मैं आपका शुक्रिया अदा करने के लिए, आपका धन्यवाद प्रकट करने के लिए एक कविता सुनाऊंगा। रिवर्ब देंगे थोड़ा रिवर्ब। तो कविता हाजिर है कि आप क्या जाने मुझको समझते हैं क्या, आप क्या जाने मुझको समझते हैं क्या, मैं तो कुछ भी नहीं, इस कदर प्यार इतनी बड़ी भीड़ का मैं रखूंगा कहां, इस कदर प्यार रखने के काबिल नहीं, मुझको इतनी मोहब्बत ना दो दोस्तों,
मुझको इतनी मोहब्बत ना दो दोस्तों, सोच लो दोस्तों, इस कदर प्यार कैसे संभालूंगा मैं, मैं तो कुछ भी नहीं। प्यार, प्यार अगर एक शख्स का भी मिल जाए तो बड़ी चीज है जिंदगी के लिए। प्यार अगर एक शख्स का भी मिल जाए तो बड़ी चीज है जिंदगी के लिए। आदमी को ये भी मगर मिलता नहीं, ये भी मिलता नहीं। मुझको इतनी मोहब्बत मिली आपसे, मुझको इतनी मोहब्बत मिली आपसे, ये मेरा हक नहीं मेरी तकदीर है। मैं जमाने की नजरों में कुछ भी ना था, मैं जमाने की नजरों में कुछ भी ना था, मेरी आंखों में अब भी वो तस्वीर है। इस मोहब्बत के बदले में क्या नजर करूं, मैं तो कुछ भी नहीं। इज्जतें चाहतें शोहरतें उल्फतें, इज्जतें चाहतें शोहरतें उल्फतें, कोई भी चीज दुनिया में रहती नहीं। आज मैं हूं जहां कल कोई और था, आज मैं हूं जहां कल कोई और था, ये भी एक दौर है वो भी एक दौर था। इस कदर प्यार मुझको ना दो दोस्तों, इस कदर प्यार मुझको ना दो दोस्तों, कि मेरे कल की खातिर कुछ ना बचे। आज का प्यार थोड़ा बचा कर रखो मेरे कल के लिए, आज का प्यार थोड़ा बचा कर रखो मेरे कल के लिए। कल, कल जो अनजान है, कल जो वीरान है, कल जो गुमनाम है, कल जो सुनसान है, मैं तो कुछ भी नहीं, मैं तो कुछ भी नहीं। अरे भाई ताली बजाने में तो कंजूसी मत करो भाई, तो ताली हो गया सबाई मिले। तो अपना अभी आगे बोले ची जे जनाके पे ची आज के अमरा सबाई जानी खूब खुशी अमरा पे सब तक के बड़ो को था जनादे जोनो आज के आयोजन आज के सर का अंतिम रेशन से रामचंद्रपुर सरस सम्मेलन उनादे जोने एक बार जोड़ कर ताली हो गया सबाई मिले एक बार। थैंक यू। मैं मेरे बहुत अच्छे मित्र अमोल मन्ना जी को बुलाना चाहूंगा। अमोल मन्ना जी, जिनकी कोशिशों से मैं आप तक यहां पहुंचा हूं, अगर ये नहीं होते, अगर इनकी दोस्ती नहीं होती, अगर इनकी मेहनत नहीं होती तो आज मैं आप तक नहीं पहुंच पाता। मैं धन्यवाद प्रकट करता हूं अमोल मन्ना का कि इन्हीं की वजह से आज मैं आप तक पहुंचा हूं। और मैं चाहूंगा कि हर साल आऊं मैं और आपकी खुशियों में शामिल हूं, आपकी खुशियों में खुशियां बांटूं। आखिर में यही कहूंगा, मैं जाऊंगा लेकिन वापस आने के लिए, जाऊंगा नहीं तो वापस कैसे आऊंगा। तो आखिर में यही कहूंगा कि चिरागों को आंखों में महफूज रखना, चिरागों को आंखों में महफूज रखना, बड़ी देर तक रात ही रात होगी। मुसाफिर हैं हम भी, मुसाफिर वो तुम भी, किसी मोड़ पर फिर मुलाकात होगी। जय बंगला, तली जोतर तली सुबह भी नहीं। जय बंगला, जय भारत, जय हिंद। थैंक यू, थैंक यू। तो अवश्य আমরা সেই স্যারের কাছ থেকে কিছু কথা, কিছু ডায়লগ, সিনেমার ডায়লগ বা গানও শুনলাম যে স্যার উনি নিজের গলায়, খালি গলায় এত সুন্দর একটা গান শোনালেন, যেটা আমরা সবাই জানি শাহরুখ খানের একদম ছবিতে। আর উনি তো অবশ্যই আমি জানি যে স্যারকে আগেই পেয়েছি, যে আমরা খুব খুশি ওনার কাছ থেকে অনেক কথা ডায়লগ সব কিছু শুনলাম। তো আমরা অনেকটা রেস্ট দিয়ে আমরা ফিরে আসছি এক গানের জগতে, সঙ্গীত জগতে। ফরমাইশ কি যা রহি হ্যায়। আরে হ্যালো হ্যালো হ্যালো, एक थोड़ा रिवर्ब दीजिएगा ना। हाँ थोड़ा रिवर्ब दीजिए प्लीज।
ये मेरी फिल्म हिना का डायलॉग है, जहां ऋषि कपूर एक गुफा में छुपे हुए हैं। रिवर्ब दीजिए ना भाई। हेलो, क्या हो रहा है? हेलो, हाँ ठीक है ठीक। तो ऋषि कपूर हिना के साथ एक गुफा में छुपे हैं और मैं उन्हें ढूंढता हुआ आता हूं और कहता हूं, चंद्र प्रकाश, हमें मालूम है कि तुम यहां छुपे हुए हो, बाहर जाने के सारे रास्ते बंद कर दिए गए हैं। चंद्र प्रकाश, यही बदला चुकाया तुमने नेक और भोले भाले कबीले वालों की शराफत का। आज तुम्हारी वजह से खान बाबा गिरफ्तार हो गए और तुम्हारी वजह से बेचारा अशरफ भी अपनी जान से गया। जो हशर खान बाबा और अशरफ का हुआ वही तुम्हारा होगा। मैं वादा करता हूं कि तुम्हारे साथ इंसाफ होगा। अपने आप को मेरे हवाले कर दो और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो इतनी तकलीफ दे देकर मारूंगा, इतनी तकलीफ दे देकर मारूंगा कि मौत भी कांप उठेगी। चंद्र प्रकाश, अब भी मौका है, अपने आप को मेरे हवाले कर दो, अब भी मौका है। अरे ताली तो बजाओ कंजूसो। बचते हैं तो कहता है, क्यों पियला है क्या? मैं कहता हूं एक ही बात है बंधु, दे जाम या गम दे हमको, शराब भी पी जाती है और आंसू भी पिए जाते हैं। कहता अरे तू तो फर्स्ट क्लास शायर मालूम होता है, एक शेर और सुना। तो मैं कहता हूं, जिगर की चोट है ए दोस्त, दोहराई नहीं जाती, लपट है आग की होंठों पे फिर लाई नहीं जाती। तू पूछते हैं तू रहता कहां है? फुटपाथ हर सड़क की है आशियां हमारा, फुटपाथ हर सड़क की है आशियां हमारा, रहने को घर नहीं है सारा जहां हमारा। उसके बाद हम गिर जाते हैं। गिरने पर मैं ये कहता हूं कि हाथ पड़ते हैं कहीं पांव कहीं पड़ते हैं, हाथ पड़ते हैं कहीं पांव कहीं पड़ते हैं, सबकी है हमको खबर अपनी खबर कुछ भी नहीं। और उसके बाद एक शेर पढ़ता हूं मैं। आंटी के अड्डे पर हम जाते हैं तो आंटी कहती है, पता नहीं ये जीना क्यों नहीं चाहता। तो उस पे मैं कहता हूं, जीने की आरजू में मरे जा रहे हैं लोग, जीने की आरजू में मरे जा रहे हैं लोग, मरने की आरजू में जिए जा रहा हूं मैं। और अब मैं आपको, मेरी एक बहुत ही मशहूर फिल्म है जानी दुश्मन, जिसमें मैं भूत बना था। शादी की पहली ही रात मेरी पत्नी मुझे जहर देके मार दे देती। उसके बाद मेरी आत्मा भटकती है और हर लाल जोड़े में जो दुल्हन मुझे दिखाई देती है किसी और के प्रवेश में करके शरीर, मैं उस दुल्हन को मार देता हूं। तो जब संजीव कुमार के शरीर में प्रवेश करता हूं तो क्या कहता हूं?
तुम क्या समझते हो तुमने मुझे मार दिया? नहीं, मैं मरा नहीं, मैं तो सिर्फ जिस्म बदलता हूं। आज से मैं तुम्हारे जिस्म में रहूंगा। जब कभी भी तुम किसी दुल्हन को लाल जोड़े में देखोगे, तुम्हारे अंदर नफरत की भट्टी भड़क उठेगी, जिसे बुझाने का सिर्फ एक ही रास्ता होगा, दुल्हन का खून, जैसे मैं करता आया हूं। खून मैं करूंगा और हाथ तुम्हारे होंगे। हाँ, खून मैं करूंगा और हाथ तुम्हारे होंगे। थैंक यू वेरी मच।